दूजी सिचुएशन भी साडे कोल क स दी है। दूजी सिचुएशन विच जो कस की आवाज़ कदों आउंदी है दोस्तों, देखो जो दूजा केस है साडे कोले, जेकर जिहड़ा एक्स है इंग्लिश दे किसी भी शब्द दे विचकार आवे, मिडल ऑफ द वर्ड आवे, तो इस तो बाद एक कॉन्सोनेंट आवे। हाँ जी, एक्स किसी शब्द दे विचकार आवे तो इस तो बाद कोई भी व्यंजन आ जाए, कोई भी कॉन्सोनेंट आ जाए, तो इसनूं असीं कस की आवाज़ नाल प्रोनाउंस करते हैं। जिवें चित्र विच भी तुहानूं दिख रहा एक्स है, विचकार बनया होया किसी भी शब्द दे, तो उस तो बाद कॉन्सोनेंट आ रहा, तो प्रोनाउंस किस नाल हो रहा है? कस नाल। इस दियां भी कुछ उदाहरण देखते हैं दोस्तों असीं। नैक्सट, टैक्सट, एक्सपायर, एक्साइट, एक्सटेंट, एक्सपेक्ट, एक्सप्लेन,